अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। तो आज ये है काढ़े की रेसिपी। अजवान, कलौंजी, दालचीनी, अदरक, गेहूँ और काली मिरी, लौंग। और अगर बड़ों के लिए बनाना लेना रहेगा तो कितना, इसे डबल लेने का। सर्दी खांसी बच्चे लोग के लिए दवा से तो अच्छा है, ये पिलाना चाहिए बच्चे लोग को। बड़े लोग को भी यही पीना चाहिए। 1 गिलास पानी डालना है इसमें और गुड़ डालना है और इतना पकाना है कि जैसे 1 कप पानी अपना पकना चाहिए, इतना पकना चाहिए, कम हो जाना चाहिए। देखो 1 चुटकी नमक भी डालना है इसमें और ये बच्चे को ऐसा पिलाने का। देखो इसको बहुत सर्दी खांसी कफ जैसा होता है, कफ ये पीने से अच्छा हो जाता है। ये स्ट्रॉन्ग बॉय, बोलो स्ट्रॉन्ग बॉय। ये भी हो गया। पंच करो। बाय बाय गाइस, बाय बाय गाइस। सब्सक्राइब।